अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब भाई खैर खैरियत से होंगे। या आज आपको एक डब वाले बच्चे का शौक करवाता हूँ। ये छोड़ा हुआ था हमने उड़ाने के लिए बच्चा बाहर। बच्चा 4-5 घंटे फिर रहा था, लेकिन छोटे भाई को बड़ा पसंद था बच्चा। उसने इसको पकड़ के गोली कर दिया। वो कहता मैंने इसको नहीं उड़ाना। तो इसकी आइस का शौक़ करें, तब से फिर अंदर ही है। अभी इस पर साफ़ करवाया इसको। अब इंशाल्लाह साफ़ होगा तो इसको अपने लिए रोका हुआ जोड़ों में इस्तेमाल करेंगे। अभी कबूतर तो वैसे ही आपको पता है कि सीज़न है, ज़रा बदन वगैरह सारा झाड़ है। ये जब साफ़ हो जाएगा बिल्कुल पीछे से जालदार हो जाएगा, फिर इंशाल्लाह दोबारा शौक़ करवाऊँगा आपको।